तो हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम एक वो खेलने जा रहे हैं। पता नहीं कौन सी गेम है, मुझे पता नहीं कौन सी गेम है ये, लेकिन खेलनी है। और ये स्टार्ट हो गया। इसके अंदर हमको ड्रिफ्ट ही मारनी है। देखो वापिस से करो यार दोस्तों, ऐसे नहीं होएगा ये। दरवाजा बंद कर। फिनिश लाइन एग्जाम जीत चुके हैं। हम अरे मेरी बारी दोस्तों, ये हुआ नहीं। मुझे भी लगान दे, वापस से करो। क्या मुझे भी मम्मा ने कहा था। और वीडियो अब देखना मेरे टिक पे। चलो दोस्तों, अब गाड़ी खोलते हैं। तो मिस्ट्री बुक मिलते हैं। आप जाओ तो फिर आप इसको कर सकते हो। सारा पैसे क्या अभी देखे ना, मैं क्या करने वाला हूँ। और हमको तो गाड़ी खोलनी थी यार, मैं भूल गया। चलो अब गाड़ियों पैक वैक करते हैं। हमारे पास इतने पैसे तो हो चुके हैं। ये देखो, अभी हमने सुपरा खोलने का मिशन है।
जिंदगी को अभी इसको चलाते हैं फिलहाल के लिए। अरे इधर नहीं करना हमें जल्दी खा तो खान रोटी भाई नहीं खाते रोटी तो ये आप इसके अंदर ना जो आगे कर दूंगा Yeah. कभी भी जाके डाल दूं देखूंगा तेल भर जाएगी क्या हुआ अब है रोब्लॉक्स की खेलने की बात। उस गेम तो हमको पार करते करते चल जाता हम खेलेंगे आप चिल्लन हम आप खेल पर हैं ये बनी दोस्तों अब ये लोडिंग हो रही है। मम्मा को याद तो ये चल रही थी। तो ये नहीं चली तो फिर हम चुपट अब तो देखो ये अब वही है। हम इसको खींचेंगे इस बटन को दबा के हम लोग कहीं पर तो चले जाते हैं पता नहीं कहाँ कहाँ इंटरनेशनल बदल जाती है। जल्दी स्टार्ट हो जा मारूंगा ना स्टार्ट हो जाएगी। ये तो कब स्टार्ट ही होने वाली। चुपचाप स्टार्ट हो जा। पता है दोस्तों नेट का प्रॉब्लम है। चलो नेट तो आ रहा है दोस्तों। चल जा ये चपाट कर और तू भी खा ले। दोस्तों ये ऐसे नहीं चलेगी। आपको मैं अपना नाम लिख कर दिखाता हूँ। अब ये देखो ये है मेरा नाम रीडिंग ठीक है। अब इसको बंद करो। ये तो स्टार्ट हो गई। अब इसके अंदर हमको ढूंढना है बड़ा
आवाज की ना मैंने मारना। अरे चल जा रे बाबा, लगता है ये भी नहीं चलता, तो फिर कोई और ही गेम खेलते हैं। चलो हम गेम इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादातर तो मशहूरी तो नहीं होती। जल्दी लोडिंग हो, ये लोग को तेरी जल्दी लोडिंग हो जाती है। और इसके अंदर हमारे पास बहुत सारी गन्ने हैं, वो भी फ्री की। उसके लिए बस इसको हैक करो। अब ये देखो कितनी सारी गन्ने हैं और पीछे है। और हम किसी को मार भी सकते हैं। चलो कुछ खरीदने चलते हैं। क्या खरीदे दोस्तों, आप बताओ कमेंट में। हम ये खरीदते हैं, इसमें ज़्यादा मज़ा आएगा। ये देखो जाओ जंबो के पीछे देखो। अभी तो जाए ना फिलहाल के लिए। अब ये देखो स्टैंड, अभी हम ये देखो डाला भी है, इसको हम देखते हैं। ये देखना अभी मैं क्या करूँगा। ऊपर चल जा। ये देखो हम इसके ऊपर चढ़ेंगे। ये गाड़ी वाले मारूंगा ना ऐसा एक चपाट, गाड़ी चलाने का नाम नहीं लेगा। अरे अरे चल चल, अरे अरे चले गाड़ी वाले चुप। हमने गाड़ी वाले को हटा दिया। अच्छा तेरी मारेगा अपन को मारे। अच्छा निकल जाए इधर से, जल्दी से बैठो यार। कैसे जल्दी से भागो। आजा मुझे मारना। अब स्कूल के ऊपर चढ़ते हैं। को कैसे आए ये देखो। अब हम ऐसे करके यार तू तो अंदर चला जाएगा। ये देखो अरे यार जल्दी जल्दी चल ले, मारूंगा ना एक चपाट, रोते रोते जाएगा घर। दोस्तों ये देखो हम पहुंच नहीं गए। ये देखो दोस्तों पहुंच गए। ये देखो देखो अरे ये देखो अंजन जोक्सी। ये देखो इसके तो ये हो रहा है। देखो हमको ये लोग पुलिस ऐसा अरे मानो मुझे बच्चे बच्चे रहो तुम लोग। और ये देखो पुलिस पे आ रही है मुझे आज मारो मारो ना।
तेरा दोस्तों आज के लिए इतना ही। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए गुड।